मकसद है कि थोड़े दाम में बढ़िया चीज, जो कि हमारा कंपनी का मोटो है। ग्लोबली हम लोग ये एक नया बिजनेस शुरू किया है, उसी फिलॉसफी से शुरू किया है जो हमारी हीरो मोटर कंपनी की है कि अच्छी चीज देनी है अपने कस्टमर्स को। जो कस्टमर बहुत लग्जरी घर नहीं ले सकता है, उसको भी एक लग्जरी की अनुभूति हो, उसको भी एक आगे बढ़ने की एक ऐसी लगे, इसको फीलिंग हो कि मैंने जो घर लिया है वो किसी से भी अच्छा घर है, चाहे छोटा है 1700 स्क्वायर फीट का है, लेकिन घर जो है फिनिशिंग में और सब तरह से सुविधाओं में वो बिल्कुल बढ़िया है। और साथ में जो कम्युनिटी फैसिलिटीज है, और पूरे लुधियाना में ऐसा क्लब नहीं मिलेगा। उस क्लब के अंदर अनेक प्रकार की सुविधाएं हैं जो आपको बताएंगे। अब जब डिटेल में इस सेल्स पवेलियन के आसपास का दौरा करेंगे तो बताएंगे क्लब में स्पा है, टेनिस है, लॉन टेनिस, स्क्वॉश, बैडमिंटन, किस्म के रेस्टोरेंट, बार, क्रिकेटिंग पिच, बैंक्वेटिंग हॉल, एयर कंडीशन, सब तरह की सुविधा उसमें क्लब में संजोई हुई है। फिर जो हमारे कॉलोनी के जो ग्रीन डेवलपमेंट है, हर्बल गार्डन, फ्रूट गार्डन, जॉगिंग ट्रैक्स, साइकिलिंग ट्रैक्स, जेन गार्डन, मेडिटेशन पार्क, हर प्रकार की सुविधा, जिससे कि जो यहां लोग रहे उन्हें फीलिंग हो कि हम दुनिया की एक बेहतरीन जगह में रहते हैं। और सबसे बड़ी बात जो हमारे चेयरमैन साहब ने हमको बताई और उसको हम हिंदुस्तान में पहली बार इंप्लीमेंट करने जा रहे हैं,